हेलो दोस्तों। बच्चों की खांसी अगर रात भर आपके कानों में अलार्म की घड़ी की तरह बजी तो ध्यान दीजिए, ये सिर्फ सर्दी खांसी नहीं हो सकती। बच्चों में ये प्रॉब्लम ठंडी हवा, ठंडी चीज़ें, वायरल इन्फेक्शन और एलर्जी के कारण होती हैं। इससे बचाव के लिए बच्चों को गुनगुना पानी दें। शहद 1 साल से बड़े बच्चों को दें। दिन में 1 से 2 बार भाप दिलाएं। भाप बच्चों की खांसी के लिए बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करती है। ठंडी चीज़ों से दूर रखें, लाइक आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक। 5 दिन से ज़्यादा खांसी हो, तेज़ बुखार हो या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। मैं डॉक्टर वसीम खान, आपके बच्चों की हेल्थ के लिए आपकी हेल्पलाइन। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए मुझे सपोर्ट करें। धन्यवाद।